हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हो? आई हो आप सब बहुत अच्छे होगे। तो अगेन मीशो की अनबॉक्सिंग कर रही हूँ और इस बार मैंने एक बेल्ट ऑर्डर किया हुआ है जो रबड़ का बना हुआ है और डबल साइड से है। इस तरीके से डबल वाला है और ये मैन वोमेन दोनों के लिए है। दोनों इसको एक्सरसाइज के लिए यूज कर सकते हैं। बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ रिसीव हुआ है। इसकी MRP ओनली 170 रुपये है और इसका कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो थोड़ा सा अमाउंट ऊपर नीचे होता रहता है, तो आप अपने हिसाब से चेक कर लीजिएगा। और ये यहाँ पर कैप यहाँ पे फिट हो जाता है तो बहुत अच्छे से सेफ हो जाएगा। मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरीके से। तो अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो डेफिनेटली परचेस कीजिएगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।